फीमेल आ गई है, जो ऊपर की साइड में बैठी है वो वाली फीमेल है। देखो आज सुबह लेके आए थे, मैं स्कूल में था, मैं अबू लेके आया था तो वीडियो बनाया नहीं गया। अभी नीचे वाला मुर्गी है, इसको हम बाहर छोड़ते, दोनों ऊपर बाहर है दोनों मुर्गियाँ। इसको भी बाहर निकालते हैं, इसको भी बाहर निकाल छोड़ देते हैं, जा रही है। और हम चावल भी लेके जाते हैं, चावल डाल देंगे इसको। ये दोनों मुर्गी जो है ना ये लड़ाइयाँ करती है, इसलिए तुम साथ नहीं छोड़ता। दोनों लड़ाइयाँ करती है, देखो गाइस दोनों जो है लड़ाइयाँ करती है। सोचा दूर करते हैं, अपन पहले चावल डाल देते हैं। तो भाई इसको बंद ही करना पड़ेगा, और लाल वाली को बंद करते हैं। कोई कैमरा पकड़ने वाला नहीं है ना मेरे साथ, तो वो पकड़ लेता। दिया चावल रख दिया, आगे पानी भी रख दिया, उसको अंदर बंद कर दिया क्योंकि फड्डे करी थी इसके साथ। और जो मुर्गी है ना वो फड्डे बाहर देगा, इसलिए इसको बंद कर दिया अंदर मैंने। और प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। और ये देखें इनको, और बजरी की मादी जो है ना वो भी दिखाना था आपको छोड़ते हुए, ऑस्ट्रेलियन तोते की मादी। लेकिन जब मैं अबू लाया ना तब मैं नहीं बना सका उसकी वीडियो, इसलिए मैं सुबह स्कूल में था तभी लाए थे, मैं वीडियो नहीं बना सका था गाइस। ये इनको देखें, और मुर्गी को इसलिए बन गया, मस्ती कर रही थी, मार रही थी इसको। ये देखो, बाय बाय गाइस, बाद में बात करेंगे। तो अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।